हाँ फैन चल रहा है लेकिन दिमाग बंद है। प्लग हीरो के हाथ के पास है, लेकिन उसको तो भाई अपने दांत का टैलेंट दिखाना है ना कि मेरे दांतों में भाई कैंची फिट रखी है, फिट कर रखी है। भाई प्लग क्यों नहीं निकल रहा? प्लग में भाई इमोशनल अटैचमेंट है, इसमें निकल रहा है प्लग। और दुपट्टा इतनी स्पीड से जा रहा है पंखे के पास कि भाई पंखा खुद बोल रहा हूँ कि भाई तू आ जा, आज मैं ही तेरा हीरो हूँ। और बैकग्राउंड म्यूजिक ऐसा सीरियस लगा रखा है